very good morning 12th class students. How are you beta? I hope you are fine. And today I will continue your chapter 10, that is balance of payment. So students, in previous video which I have sent yesterday and maybe Friday also. So we will start continue again this chapter, that is chapter 10, balance of payment. So students, in previous video I have explained meaning of balance of payment and items which including in balance of payment. Getting students, this is the last chapter of this book, that is macroeconomics. So I have explained that balance of payment of a country. What do you mean by balance of payment? Balance of payment of a country is a systematic record. And kiska record beta? Of all economic transaction in goods and services between the residents of a country and the rest of the world. Getting, just suppose India hai, iska jo different countries se, chahe usme US se ho, koi other country ho, jitne bhi transaction honge, monetary transaction honge, us sab koi balance, government uska ek record rakhegi. Isko kya bolte hain? Balance of payment. Getting, ab two sides ho jate hain beta, receipt of the payments, jitne bhi receipt honge, usko rakhenge hum credit side mein. Aur jitna hum pay kar rahe honge other country ko, wo chala jayega aapka debit side mein. Getting, I hope these things I have clear. You can see here also, is chart se bhi maine aapko kya tha, this is suppose that come a in yahan par koi country ho gayi aur uska different countries se jo bhi relationship hota hai in term of monetary transaction. There are two sides in the BOP. Kon kon si two sides ho jayengi? Credit sides and debit side. Credit side ke liye hum plus sign use karenge aur debit side ke liye minus sign use karenge. I hope this is clear to beta. Jo bhi hamari country mein receipt ho rahi hai uske liye kya karenge hum? Plus sign, that is credit. Aur jo hamari country se payment ho raha hai wo debit side, uske liye minus sign. Getting? And I have also explained items to be included in balance of payment. क्या क्या आइटम्स हम इंक्लूड करते हैं, तो आप लोगों को बताया था मैंने बेटा विजिबल आइटम, दीज थिंग्स वी हैव एक्सप्लेन इन प्रीवियस वीडियो. तो विजिबल आइटम्स एक्सपोर्ट और इंपोर्ट हो गया इसमें. इनविजिबल आइटम्स आ जाएंगे विच कैन नॉट बी सीन. इन्वेस्टमेंट आइटम फैक्टर इनकम होती है. यू पीपल आर अवेयर दैट देर आर फोर फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, लैंड लेबर कैपिटल, लैंड लेबर कैपिटल एंड इंटरेस्ट. तो जो उससे मिलता है उसको फैक्टर इनकम मिलते हैं. क्या मिलता है? लैंड को मिलेगा रेंट, लेबर को वेजेस, कैपिटल को इंटरेस्ट एंड एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट. तो दीज फैक्टर इन्वेस्टमेंट. यूनिलैटरल ट्रांसफर, वन साइडेड ट्रांसफर होता है लाइक गिफ्ट, डोनेशन एक्सेट्रा एंड कैपिटल ट्रांजेक्शन. वी हैव डिस्कस ऑल दीज थिंग्स. यही आइटम्स होते हैं जो हम काउंट करते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट में. टूडे वी विल डिस्कस इन डिटेल दीज आइटम्स. स्टूडेंट्स, नेक्स्ट कंपोनेंट्स ऑफ बीओपी. हाउ मेनी कंपोनेंट, ये भी पहले एक्सप्लेन किया. देर आर टू टाइप ऑफ कंपोनेंट, करंट अकाउंट एंड कैपिटल अकाउंट. तो आज ये कंपोनेंट ही हमें एक्सप्लेन करने हैं. और ये जो पॉइंट है बेटा 5, ये 5 पॉइंट्स ही इन कंपोनेंट में डिवाइड हो जाएंगे. जैसे कैपिटल ट्रांजेक्शन यहां पर आ जाएगा आपका, विजिबल आइटम, इनविजिबल आइटम एंड यूनिलैटरल ट्रांसफर इसमें चला जाएगा आपका. गेटिंग, यानी यहां तक के जो ये 4 पॉइंट है, ये 4 पॉइंट्स क्या होंगे आपके? करंट अकाउंट के, और 5th पॉइंट कैपिटल अकाउंट का हो जाएगा. आई होप दिस इज क्लियर. सो नाउ वी विल स्टार्ट इन योर बुक. आई हैव एक्सप्लेन बाय द हेल्प ऑफ बीएल गुप्ता बेटा. ये स्ट्रक्चर है बीओपी का, मैं इसको अभी एक्सप्लेन करता हूं. ये तब समझ आएगा आपको जब हम लोग दोनों आइटम्स पढ़ लेंगे, करंट अकाउंट भी एंड कैपिटल अकाउंट भी. करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट के दोनों ट्रांजैक्शन पढ़ने के बाद आपको ये समझ आएगा. ये मैंने आप लोगों को बता दिया, क्रेडिट साइड इनफ्लो होता है एंड डेबिट साइड आउटफ्लो. इनफ्लो के लिए या क्रेडिट साइड के लिए वी विल यूज अ प्लस साइन एंड डेबिट साइड आउटफ्लो के लिए हम यूज करेंगे माइनस साइंस. ये आइटम्स भी एक्सप्लेन किए थे. नाउ वी विल एक्सप्लेन दैट अकाउंट्स ऑफ बैलेंस ऑफ पेमेंट एंड देयर कंपोनेंट. कितने कंपोनेंट बताए बेटा मैंने? आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन दैट बैलेंस ऑफ पेमेंट्स अकाउंट्स आर क्लासिफाइड टू टू मेन ग्रुप्स, करंट अकाउंट एंड कैपिटल अकाउंट्स. जो यहां पे आपको एक्सप्लेन किया था, करंट अकाउंट एंड कैपिटल अकाउंट. तब करंट अकाउंट देखिए बेटा क्या होता है, इसको डिटेल में मैं बताता हूं. करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन रिलेटेड टू ट्रेड इन गुड्स एंड सर्विसेस एंड ट्रांसफर पेमेंट
You can see this side. Yes. Transaction related to trade in goods and services and transfer payment constitute the current account. तो करंट अकाउंट में क्या जाएंगे, जो गुड्स एंड सर्विसेज आते हैं, ये इसके कंपोनेंट है। अब देखो कंपोनेंट्स में क्या जाएगा आपका। सबसे पहले तो इसका फर्स्ट कंपोनेंट है विजिबल ट्रेड्स। इसमें आप विजिबल ट्रेड लोगे, जो भी ट्रेड्स इन गुड्स है विजिबल, जिसको आप सीन कर सको। इट इंक्लूड द एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट ऑफ ऑल फिजिकल गुड्स। अब आपको ये देखना है कि अगर एक्सपोर्ट हो रहा होगा तो एक्सपोर्ट होगा विजिबल आइटम का, आपने अदर कंट्री को गुड्स दिया, आपके पास पैसा आया अदर कंट्री का, तो किस साइड में हम काउंट करेंगे बेटा, इट विल बी काउंटेड क्रेडिट साइड। और अगर हम इंपोर्ट कर रहे होंगे तो वो किधर चला जाएगा, डेबिट साइड। सो इट इंक्लूड्स द एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट ऑफ ऑल फिजिकल गुड्स। द डिफरेंट इन द वैल्यू ऑफ एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट ऑफ गुड्स इज कॉल्ड ट्रेड बैलेंस। ये भी मैं आपको बताऊंगा, यानी जितना भी डिफरेंस होता है, सपोज दैट आपने क्या, इसका एक फॉर्मूला बनता है BOT, बैलेंस ऑफ ट्रेड का। एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट के डिफरेंस को क्या बोलते हैं, बैलेंस ऑफ ट्रेड। इफ द एक्सपोर्ट ऑफ गुड इज मोर देन द इम्पोर्ट, द ट्रेड बैलेंस इज सरप्लस और फेवरेबल। ऑन द अदर हैंड इफ द इम्पोर्ट ऑफ गुड्स और मोर देन, इट इज डेफिसिट बजट, इसको अनफेवरेबल बोलेंगे। भाई कंट्री में यदि आपके एक्सपोर्ट ग्रेटर देन है, एक्सपोर्ट ग्रेटर देन है इम्पोर्ट से, तो वो फेवरेबल होगा, और अगर आपके इम्पोर्ट ग्रेटर देन है तो वो अनफेवरेबल होगा, क्योंकि हमारी कंट्री से फिर अदर कंट्री में पैसा ज्यादा जा रहा होगा, उसको बोलते हैं हम डेफिसिट BOP। इट इज क्लियर, आई होप दिस इज क्लियर। बेटा दोबारा बताऊं, विजिबल ट्रेड्स गुड्स का होता है, जितनी भी मार्केट में गुड्स एंड सर्विसेज आप अदर कंट्री से इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करते हो, इंपोर्ट जितना करेंगे वो डेबिट साइड आएगा, एक्सपोर्ट जितना करेंगे वो क्रेडिट साइड आएगा। अगर एक्सपोर्ट ज्यादा कर रहे होंगे तो अदर कंट्री की करेंसी हमारी कंट्री में आ रही होगी, ये हमारे लिए फेवरेबल होगा। अगर इंपोर्ट ज्यादा कर रहे होंगे, हम खरीद ज्यादा रहे हैं अदर कंट्री से, तो हमारी कंट्री की करेंसी दूसरी कंट्री में जा रही होगी, ये ट्रेड में डेफिसिट आ रहा होगा, और इसको बोलते हैं अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड। आई होप दिस इज क्लियर। नेक्स्ट कंपोनेंट है करंट अकाउंट का इनविजिबल ट्रेड। देखो विजिबल ट्रेड तो हम करते ही हैं किसी भी कंट्री के साथ, इनविजिबल ट्रेड में आ जाती है आपकी सर्विस, और इसकी क्या आप पहचान सकते हो इसको, जिसको आप टच नहीं कर सकते। ट्रेड इन सर्विस इज कॉल्ड इनविजिबल ट्रेड बिकॉज इट कैन नॉट बी सीन। हम इसको देख नहीं सकते क्रॉस द नेशनल बाउंड्रीज। अब ये इनविजिबल ट्रेड्स भी आपका टू पार्ट में डिवाइड है, एक तो आ जाएगा आपका फैक्टर इनकम, दैट इज इन्वेस्टमेंट इनकम आल्सो, एंड सेकंड इज नॉन फैक्टर इनकम। गेटिंग? सो नाउ वी विल स्टार्ट एक्सप्लेन द फैक्टर इनकम और इन्वेस्टमेंट। फैक्टर इनकम आपको पता है, व्हाट डू मीन बाय फैक्टर, अगेन हियर इज फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, लैंड लेबर कैपिटल से जो इनकम मिलती है। दिस इंक्लूड इंटरेस्ट एंड सर्विस पेमेंट ऑन फॉरन लोन, लोन यानी कैपिटल पे इंटरेस्ट मिलता है, क्रेडिट साइड आ जाएगा। ट्रांसफर ऑफ प्रॉफिट्स एंड मिसलिनियस रिसिप्ट्स फॉर, जैसे पेटेंट राइट हुआ, रॉयल्टीज हुआ, फिल्म रिनेंटल हो गया, इनकम ऑफ द एक्टर्स हो गया, एक्सेट्रा। इन शॉर्ट इन्वेस्टमेंट इनकम कंसिस्ट ऑफ इंटरेस्ट प्रॉफिट डिविडेंट एंड रॉयल्टी इनकम फ्रॉम फॉरेन कंट्रीज। इस लाइन को देखो, अंडरलाइन करो, क्या होता है आप लोगों का इन्वेस्टमेंट इनकम क्या होती है, इंटरेस्ट प्रॉफिट डिविडेंड एंड रॉयल्टी इनकम फ्रॉम फॉरेन कंट्री, जो भी फॉरेन कंट्री से आपको फैक्टर इनकम मिल रही होगी। इफ द इंटरेस्ट एंड डिविडेंड आर मेड बाय द फॉरेनर फॉर द यूज ऑफ इंडियन कैपिटल, इट इज रिकॉर्डेड ऑन क्रेडिट साइड। अगर आपके पास आ रहा है तो क्रेडिट साइड यूज करेंगे। इंटरेस्ट एंड डिविडेंड पेमेंट फॉर द यूज ऑफ फॉरेन कैपिटल, अगर हमें पेमेंट करना आ रहा है, जैसे हम अदर कंट्री की कोई कैपिटल यूज कर रहे हैं, सपोज दैट मैंने इंडिया अमेरिका में कोई फ्लैट ले रखा है, तो इस सिचुएशन में क्या होगा बेटा, हमें उसका रेंट देना होगा, तो वो हमारी कंट्री में से पैसा जाएगा, तो किस साइड में हम इसको काउंट करेंगे, पेमेंट्स फॉर द यूज ऑफ फॉरेन कैपिटल बाय इंडियन गो टू द डेबिट साइड, माइनस साइन यूज करेंगे ऑफ द बैलेंस ऑफ पेमेंट अकाउंट। दिस इज क्लियर टू एवरी स्टूडेंट। सो अगर पैसा अदर कंट्री से आएगा क्रेडिट साइड, और अगर अदर कंट्री को पैसा जाएगा डेबिट साइड। सो आई होप दीज थिंग्स क्लियर स्टूडेंट्स। मैंने आप लोगों को विजिबल ट्रेड बताया, इनविजिबल ट्रेड बताया, एंड फैक्टर इनकम। नाउ नॉन फैक्टर इनकम। नॉन फैक्टर इनकम से भी हम एक दूसरी कंट्रीज में ट्रांसफर करते हैं, ट्रांजेक्शन करते हैं, मॉनेटरी ट्रांजेक्शन, एंड दिस इज अ पार्ट ऑफ करंट अकाउंट। बेटा याद रखो, हम कंपोनेंट ऑफ करंट अकाउंट पढ़ रहे हैं। कंपोनेंट ऑफ करंट अकाउंट मीन्स करंट अकाउंट में हम क्या क्या ऐड करते हैं। तो आपको विजिबल ट्रेड बताया, इनविजिबल ट्रेड बताया, फैक्टर इनकम बताया। नाउ नॉन फैक्टर इनकम, यू कैन सी इट इंक्लूड्स पेमेंट्स फॉर ए नंबर ऑफ सर्विस रेंडर एंड रिसीव बाय द रेजिडेंट ऑफ ए कंट्री।
So it includes payment for a number of service render received by the resident of a country or the countries of the rest of the world. इसमें क्या cover करते हैं बेटा? It mainly cover transportation, जैसे shipping हुआ, shipping की service हो गई, एक दूसरी countries में हम लोग जो आपके ship होते हैं उनको use कर रहे होते हैं. Financial service जैसे insurance हुआ, banking हुआ, software services हुई, सर्विस प्रोवाइड बाय द फॉरनर टूरिस्ट हुआ, स्टूडेंट्स आया एक्सेट्रा, आया या दूसरी कंट्री से जाके दूसरी कंट्री में जाके स्टडी कर रहा है. एंड द गवर्नमेंट करंट एक्सपेंडिचर इन फॉरेन कंट्रीज सच एज एक्सपेंडिचर ऑन एम्बेसीज. नेशनल इनकम वाले चैप्टर में मैंने बताया था आपको एम्बेसीज की जैसे हम काउंट करते हैं. एंड अदर ऑर्गेनाइजेशन, अब देखो इसमें भी करना क्या आपको, सेम दोनों साइड आ जाएंगे. द सर्विस इन दिस फील्ड परफॉर्म बाय द इंडियन फॉर द फोनर, अगर हम इंडियन से फोनर को कर रहे हैं, आर रिकॉर्डेड ऑन क्रेडिट साइड्स, क्योंकि इंडियन सर्विस दे रहा है और अदर कंट्री से हमारी कंट्री में पैसा आएगा तो किधर करेंगे बेटा उसको ऐड, क्रेडिट साइड. ऑन द अदर हैंड द सर्विस परफॉर्म बाय द फोनर फॉर द इंडियन वुड बी रिकॉर्डेड ऑन द डेबिट साइड, अगर फोनर यहां पे इंडिया में पैसा देंगे तो किधर काउंट करेंगे, वो आ जाएगा आपका डेबिट साइड. यानी सिंपल आप देखो, अगर हम अदर कंट्री की सर्विस यूज कर रहे हैं तो हमें पैसा देना होगा तो वो क्या हो जाएगा, हमारी कंट्री से डेबिट साइड होगा. लेकिन अगर अदर कंट्री हमारी कंट्री की सर्विस यूज कर रही है, चाहे वो सिप यूज कर रही हो, चाहे वो इंश्योरेंस यूज कंपनी यूज कर रही हो, चाहे वो हमारी बैंकिंग सिस्टम को यूज कर रही हो, चाहे वो हमारा अदर लाइक सॉफ्टवेयर सर्विस यूज कर रही हो, वो सब क्या आएगा, वो हमें फिर पेमेंट करेंगे और उनका पेमेंट किस साइड में आ जाएगा, हमारी साइड क्रेडिट साइड में आ जाएगा. लेकिन अगर ऑन द अदर हैंड द सर्विस परफॉर्म बाय द फोनर फॉर द इंडियन, अगर इंडियन के लिए फोनर सर्विस कर रहे हैं तो वो हमारी तरफ से डेबिट साइड में आएगा. आई होप दिस इज क्लियर. एंड लास्ट इज ट्रांसफर पेमेंट, मैंने आपको कल बताया था बेटा, देखो दोबारा से हेडिंग बेस में मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, विजिबल आइटम भी किया था, विजिबल में एक्सपोर्ट इंपोर्ट आ गए, इनविजिबल आइटम में जिसको सीन नहीं कर सकते हैं. अब इनविजिबल आइटम से आपका टू पार्ट में डिवाइड हुआ है, ये वाला इन्वेस्टमेंट इनकम, यू कैन सी हेयर इन्वेस्टमेंट इनकम दैट इज फैक्टर इनकम एंड नॉन फैक्टर इनकम. एंड लास्ट पॉइंट इज ट्रांसफर पेमेंट. ट्रांसफर पेमेंट क्या होता है, मॉनेटरी ट्रांजेक्शन में ट्रांसफर पेमेंट भी चलता है, बट ट्रांसफर पेमेंट की फीचर्स होती है ये वन साइडेड होता है गेटिंग, इसलिए इसको ट्रांसफर इनकम या ट्रांसफर पेमेंट बोलते हैं, जैसे आपने नेशनल इनकम वाले चैप्टर में भी देखा होगा. दिस कैटेगरीज इंक्लूड्स यूनिलैटरल ट्रांसफर लाइक फॉरनर गिफ्ट हुआ, डोनेशन, मिलिट्री एड, टेक्निकल असिस्टेंस एंड सोन. गेटिंग देर आर रेफरेंस एज यूनिक ट्रांसफर और यूनिलैटरल ट्रांसफर, दो नाम है इसके, यूनिक्वायर्ड भी हो सकता है या यूनिलैटरल भी. देयर इज नो पेमेंट ऑब्लिगेशन फॉर सच आइटम्स, यानी हम इसके लिए बाध्य नहीं होते कि हमें इसको रीपे करना होगा, क्योंकि वन साइडेड होता है, जैसे डोनेशन है जरूरी थोड़ी हम वापस दें. दस ट्रांसफर पेमेंट रेफर टू दोज रिसिप्ट और पेमेंट विच टेक प्लेस विदाउट गेटिंग एनीथिंग इन रिटर्न, यानी हमें कुछ रिटर्न नहीं करना है. ट्रांसफर पेमेंट्स आर फर्दर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट, ऑफिशियल ट्रांजेक्शन पेमेंट हो जाएंगे और कुछ बेटा प्राइवेट ट्रांसफर पेमेंट हो जाएंगे. ऑफिशियल ट्रांसफर में क्या हो जाएगा, जैसे फॉरेन एड हुआ, डोनेशन हुआ, डोनेशन कौन देता है, डेवलप्ड कंट्रियां डेवलपिंग कंट्रीज को देती हैं. ऑन द अदर हैंड प्राइवेट ट्रांसफर में आ जाते हैं, जैसे किसी ने किसी को गिफ्ट दे दिया, डोनेशन दे दिया एक्सेट्रा. गेटिंग, जैसे आप लोगों की सेलिब्रिटीज होते हैं वो अदर कंट्री में भी डोनेशन दे देते हैं, तो एक तरह से हमारी कंट्री से क्या हुआ, अगर कोई सेलिब्रिटीज है, सपोज दैट कोई भी हीरो है वो अदर कंट्री को डोनेशन दे रहा है, तो हमारी कंट्री से वो डेबिट होगा क्योंकि यहां से आइटम्स माइनस होगा. गेटिंग, फॉर इंस्टेंस द सेंडिंग ऑफ मनी बाय इंडियन वर्कर इन फॉरेन कंट्रीज, इंडियन वर्किंग है कोई और फॉरेन कंट्रीज में, टू द फैमिली मेंबर और रिलेटिव इन इंडिया, इन टर्म ऑफ प्राइवेट ट्रांसफर हो जाएगा. तो अदर कंट्री से पैसा आना क्रेडिट साइड्स और अदर कंट्री को पैसा जाना डेबिट साइड्स. सो स्टूडेंट्स, यू हैव एक्सप्लेन, वी हैव एक्सप्लेन दैट दिस इज अ करंट अकाउंट. तो ये कंपोनेंट्स ऑफ करंट अकाउंट के थे, विजिबल आइटम, इनविजिबल आइटम, फैक्टर इनकम, नॉन फैक्टर इनकम एंड ट्रांसफर पेमेंट. आई होप आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा. अब इसका दूसरा पार्ट होता है, बिकॉज आई हैव एक्सप्लेन दैट बैलेंस ऑफ पेमेंट और वी कैन से बैलेंस ऑफ पेमेंट अकाउंट्स आर क्लासिफाइड इनटू टू मेन ग्रुप्स, करंट अकाउंट एंड कैपिटल अकाउंट.
नाउ वी विल डिस्कस कैपिटल अकाउंट। बेटा दोनों अकाउंट्स का क्रेडिट और डेबिट देखने के बाद ही बैलेंस ऑफ पेमेंट बनता है, गेटिंग, और बैलेंस ऑफ पेमेंट ऑलवेज इक्वल होता है। सो नाउ वी विल डिस्कस कैपिटल अकाउंट। स्टूडेंट्स, कैपिटल अकाउंट रिप्रेजेंट इंटरनेशनल कैपिटल ट्रांजेक्शन, इंटरनेशनल लेवल के जो कैपिटल ट्रांजेक्शन होते हैं, विच इंक्लूड सेल एंड परचेज ऑफ असेस्ट। यानी कैपिटल अकाउंट में क्या जाएगा, इसमें गुड्स एंड सर्विसेज नहीं आएगी, वो किसमें चली जाएगी, आपकी करंट अकाउंट में जाएगी, इनविजिबल ट्रेड नहीं जाएगा, फैक्टरी इनकम नहीं जाएगी, ट्रांसफर पेमेंट नहीं, वो सब करंट अकाउंट के पार्ट हो गए। कैपिटल अकाउंट ओनली डील करेगा परचेज ऑफ असेट्स सच एज बॉन्ड्स, इक्विटी, लैंड्स, लोन्स, बैंक अकाउंट एक्सेट्रा, यानी जितने भी फाइनेंशियल मार्केट से रिलेटेड होते हैं। द कैपिटल अकाउंट इन शॉर्ट इज रिकॉर्डेड इंटरनेशनल कैपिटल ट्रांजेक्शन, गेटिंग, इसमें इंटरनेशनल कैपिटल ट्रांजेक्शन आता है। स्टूडेंट्स, कैपिटल अकाउंट ऑल्सो डिवाइडेड इंटू फोर पार्ट्स। फर्स्ट पार्ट इज कंपोनेंट ऑफ कैपिटल अकाउंट बैलेंस डिवाइडेड इंटू, फर्स्ट इज सबसे पहले FDI, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। बहुत ज्यादा सुना होगा आपने फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। क्या होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट? इट रेफर टू द परचेज ऑफ फिक्स कैपिटल असेट्स लाइक फैक्ट्रीज, रेजिडेंटल स्ट्रक्चर एक्सेट्रा। एक कंट्री दूसरी कंट्री में फैक्ट्रीज परचेज कर रही है, एक कंट्री दूसरी कंट्री में रेजिडेंटल स्ट्रक्चर बनवा रही है। बाय द फोनर्स विच गिव कंट्रोल ओवर द एसेट, इट इंक्लूड एक्विजिशन ऑफ फर्म इन द डोमेस्टिक कंट्री बाय द फॉरन कंट्री, ट्रांसफर ऑफ फंड फ्रॉम अ पेरेंट कंपनीज एब्रोड टू सब्सिडी कंपनी इन द डोमेस्टिक कंट्री। सो दिस इज नोन एज FDI। पहला क्या है, एक्विजिशन ऑफ ए फर्म, कोई भी फर्म इस्टेब्लिश हो रही है, एक्विजिशन मीन्स इस्टेब्लिश हो जाना इन डोमेस्टिक कंट्री बाई ए फॉरन कंट्री, अदर कंट्री की कंपनी हमारी कंट्री में कोई भी एक फर्म को इस्टेब्लिश कर रही है, ट्रांसफर ऑफ फंड फ्रॉम ए पेरेंट कंपनी abroad to the subsidy company in the domestic. It is important to note that if an Indian firm establish, ध्यान रखो बेटा, अगर कोई Indian firm establish हो रही है या purchase a factory abroad, आप देखो Indian firm है वो other country में abroad में establish हो रही है, तो it causes outflow of foreign exchange. Outflow क्यों होगा? क्योंकि हमारी country से ये debit items है, भाई Indian है, suppose that Anil Ambani ने ब्रिटेन में जाके कोई कंपनी स्टेब्लिश की है, तो हमारी कंट्री से तो पैसा जाएगा, इसलिए वो डेबिट आइटम हो जाएगा। ऑन द अदर हैंड, इफ ए फोनर फ्रॉम एक्वायर ए फैक्ट्री इन इंडिया, अगर कोई अदर कंट्री का पर्सन हमारे यहां पर कोई कंपनी बना रहा है, इट रिजल्ट्स इन फ्लो ऑफ फॉरेन एक्सचेंज, हैंस इट इज क्रेडिट आइटम, ये क्रेडिट आइटम हो जाएगा। सो दिस इज FDI। FDI मीन्स फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, वेरी सिंपल। अदर कंट्री के लोग हमारी कंट्री में आके इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो FDI हुआ, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, वो किधर ऐड करेंगे, इट विल बी ए क्रेडिट आइटम। और हमारी कंट्री के लोग अदर कंट्री में कर रहे होंगे, तो इट विल बी काउंट इन डेबिट आइटम। क्लियर स्टूडेंट्स? नेक्स्ट वन, पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बेटा ये पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट रेफर टू द परचेज ऑफ फाइनेंशियल असेट्स लाइक बाय द फोनर्स दैट डज नॉट गिव द परचेज कंट्रोल ओवर असेट, ऐसे जिनसे उनका कंट्रोल ना हो। ए फॉरेन इंस्टीट्यूट इन्वेस्टमेंट इज ऑल्सो ए पार्ट ऑफ पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, जो FII होता है, फॉरेनर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट, गेटिंग स्टूडेंट्स? सो फॉर इंस्टेंस, परचेज ऑफ शेयर ऑफ ए फॉरेन कंपनीज, परचेज ऑफ फॉरेन गवर्नमेंट बॉन्ड्स, ट्रेड ऑफ पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, जैसे एक कंट्री दूसरी कंट्री की कंपनी में शेयर परचेज कर लेती है। दस, व्हेनेवर देयर इज एन आउटफ्लो फॉरेन कंट्री, सेम आएगा इसमें, आउटफ्लो होगा तो इट्स ऑन डेबिट आइटम्स BOP। फॉर इंस्टेंस, परचेज ऑफ प्रॉपर्टी और फाइनेंशियल असेट बाय द रेजिडेंट इन ए फॉरेन कंट्री और सेल ऑफ असेट इन ए डोमेस्टिक कंट्री फॉरेन रेजिडेंट, सिमिलरली। ऑन द अदर हैंड क्या हो सकता है बेटा, व्हेनेवर देयर इज इनफ्लो ऑफ फॉरेन करेंसी, इट इज सो एन क्रेडिट आइटम। वो तो आप लोगों को पहले ही बता दिया, इनफ्लो क्रेडिट आइटम में आएगा और आउटफ्लो डेबिट आइटम में BOP अकाउंट। फॉर इंस्टेंस, सेल ऑफ प्रॉपर्टी और फाइनेंशियल असेट बाय द रेजिडेंट इन ए फॉरेन कंट्री, परचेज ऑफ एसेट्स इन द डोमेस्टिक कंट्री बाय द फॉरेन रेजिडेंट्स, दिस इज क्लियर टू? सो स्टूडेंट्स, FDI इज ए पार्ट ऑफ कैपिटल अकाउंट, सेकेंड थिंग पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, एंड लास्ट थिंग इज सेकेंड लास्ट सॉरी लोन। बेटा लोन क्या होता है, अदर कंट्री से लोन लेना, बोरोइंग एंड लैंडिंग ऑफ फंड्स। अगर आप बोरोइंग कर रहे होगे, देखो यहाँ पे उल्टा होता है, अगर बोरोइंग कर रहे हैं तो किधर आएगा, क्रेडिट साइड, क्योंकि आपकी कंट्री में तो दूसरी कंट्री से पैसा आ रहा है, और अगर हम यहाँ पे लैंडिंग कर रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा, डेबिट साइड, गेटिंग?
क्योंकि हमें हर कंट्री को रिकॉर्ड तो रखना ही पड़ेगा। अब अदर कंट्री से चाहे आप उधार ले रहे हो, बोरोइंग कर रहे हो, तो वो भी पैसा हमारी कंट्री में आ रहा है, इनफ्लो हो रहा है, और इनफ्लो को किस में लिखेंगे हम, क्रेडिट साइड्स। गेटिंग? सो लोन बोरोइंग एंड लैंडिंग ऑफ फंड्स इज एन इंपोर्टेंट कंपोनेंट ऑफ इंडिया इज कैपिटल अकाउंट। दिस टेक्स टू फॉर्म्स बेटा, टू फॉर्म्स हो जाएंगे। फर्स्ट इज एक्सटर्नल असिस्टेंस एंड सेकेंड इज कॉमर्शियल बोरोइंग। एक्सटर्नल असिस्टेंस में गवर्नमेंट बोरोइंग करती है, वो थोड़ा कंसेशन रेट में मिल जाता है, और कॉमर्शियल बोरोइंग में इट रेफर टू फंड्स बोरो द इंडियन गवर्नमेंट एंड द प्राइवेट सेक्टर फ्रॉम वर्ल्ड मनी मार्केट एट हायर मार्केट। बस ज्यादा डिफरेंस नहीं है। एक्सटर्नल असिस्टेंस में रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा लो होता है और कॉमर्शियल बोरोइंग में रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई होता है। गेटिंग? बस आपको क्या लर्न करना है यहाँ पे, लोन। तो लोन इज अ पार्ट ऑफ कंपोनेंट ऑफ, किस कंपोनेंट का पार्ट है वो, कैपिटल अकाउंट का पार्ट है। और लोन आपका, अगर हम अदर कंट्री को लोन दे रहे हैं तो वो आपका होगा डेबिट साइड, और अगर अदर कंट्री से हम लोन ले रहे हैं तो वो होगा क्रेडिट साइड। डेबिट साइड के लिए माइनस साइन और क्रेडिट साइड के लिए प्लस साइन यूज करेंगे जब आप बैलेंस ऑफ पेमेंट का स्ट्रक्चर बनाते हो। लास्ट वन बेटा, चेंज इन फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। देखो, मूवमेंट इन रिजर्व कंपेयर चेंज इन द फॉरेन करेंसी एसेट हेल्ड बाय द आरबीआई। वैल्यूएशन चेंज अराइज बिकॉज फॉरेन करेंसी एसेट्स आर एक्सप्रेस इन टर्म ऑफ यूएस डॉलर एंड दे इंक्लूड द डेफिसिट ऑफ एप्रिसिएशन एंड डेप्रिसिएशन ऑफ नॉन यूएस करेंसी सच एज यूरो, स्टर्लिंग, येन एंड अदर हेल्ड ऑफ द रिजर्व। तो जैसे जैसे फॉरेन एक्सचेंज आपका रिजर्व वो चेंज होता है, तो ऑटोमेटिकली वो भी बैलेंस ऑफ पेमेंट अकाउंट में हमें काउंट करना पड़ता है, लिखना पड़ता है। समझ आ गया आप लोगों को? आई होप मैंने आप लोगों को दो चीज समझाई है और आप क्लियर हो गए। फर्स्ट मैंने आप लोगों को बताया कि अकाउंट ऑफ बैलेंस ऑफ पेमेंट कितने कंपोनेंट है इसके, दो, करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट। मैंने आपको करंट अकाउंट के कंपोनेंट पहले एक्सप्लेन किए। करंट अकाउंट के कंपोनेंट क्या क्या आते हैं, विजिबल ट्रेड्स, इनविजिबल ट्रेड्स, फैक्टर इनकम, नॉन फैक्टर इनकम एंड ट्रांसफर पेमेंट। यानी ये तीन पार्ट हैं जो आपके कंपोनेंट है करंट अकाउंट के। सबसे पहले विजिबल आइटम आपने पढ़ा, फिर इनविजिबल आइटम, फैक्टर इनकम और नॉन फैक्टर इनकम, देन ट्रांसफर पेमेंट। देन आपने बेटा कैपिटल अकाउंट पढ़ा, जो टोटली इंटरनेशनल कैपिटल ट्रांजेक्शन पे डिलीटेड, जिसमें सच एज बॉन्ड्स, इक्विटी, लोन एक्सेट्रा आता है। कैपिटल अकाउंट के कंपोनेंट भी आप लोगों ने पढ़े। सबसे पहले FDI आता है, दैट इज फॉरन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। गेटिंग? पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट में आ जाता है आपका जो भी हम अदर कंट्री से फाइनेंशियल एसेट परचेज करते हैं। नेक्स्ट लोन पढ़ा आपने, और लास्ट में पढ़ा चेंज इन फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। आई होप दिस इज क्लियर टू स्टूडेंट्स। डिस्टर्गनेस का आप लोगों को पता है करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट में। अब आप एबल हो कि आप स्ट्रक्चर समझ सको। करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट का एक स्ट्रक्चर देखिए जो मैंने बनाया आप लोगों के लिए, उससे आप समझ जाओगे। यस, देखिए बेटा, क्रेडिट आइटम हो गया, दूसरी साइड में क्या आ जाएगा, डेबिट आइटम हुआ, ये करंट अकाउंट हुआ और ये कैपिटल अकाउंट हुआ। अब आप ध्यान से देखो, सबसे पहले क्या था आपका करंट अकाउंट में, हम लोगों ने करंट अकाउंट में पढ़ा था, करंट अकाउंट का कंपोनेंट क्या था, विजुअल ट्रेड, और विजुअल ट्रेड में क्या बताया था मैंने इसमें, एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट बोथ। अब देखो आप, ये करंट अकाउंट का आपका इधर एक क्रेडिट आइटम्स है, क्रेडिट आइटम के लिए क्या साइन यूज करोगे, प्लस, और इधर हुआ आपका डेबिट साइड, डेबिट साइड के लिए आप यूज करोगे माइनस। सबसे पहले गुड एक्सपोर्ट, आपने अगर गुड एक्सपोर्ट किया 100 करोड़ के इक्वल, तो वो एक्सपोर्ट करोगे, अदर कंट्री से पैसा आ रहा है क्रेडिट साइड। इंपोर्ट करोगे 200, ये चला जाएगा आपका डेबिट साइड। फिर आपने सर्विस एक्सपोर्ट किया, अदर कंट्री से पैसा आया 150, क्रेडिट साइड। सर्विस अदर कंट्री से इंपोर्ट की, पैसा अदर कंट्री में चला गया इंपोर्ट करते ही 100 करोड़, ये डेबिट साइड आ जाएगा। इन्वेस्टमेंट इनकम आ गई आपकी 200, इन्वेस्टमेंट इनकम, इन्वेस्टमेंट इनकम यहाँ पे हमने रिसीव की होगी क्रेडिट साइड, और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट इनकम हमने पेमेंट किया होगा 300। देन आफ्टर यूनिलैटरल ट्रांसफर रिसिप्ट, रिसिप्ट आपकी 400 क्रेडिट साइड आ जाएंगी, और यूनिलैटरल ट्रांसफर ये आपका पेमेंट होगा, और पेमेंट आपका आ जाएगा डेबिट साइड 350। इनको टोटल कीजिए, 850 आपका करंट अकाउंट का क्रेडिट साइड आया, और डेबिट साइड कितना आया 950। तो डिसइक्विलिब्रियम हो रहा है। अब इसके नीचे हम ऐड करते हैं कैपिटल अकाउंट। कैपिटल अकाउंट में बेटा बोरोइंग, बोरोइंग कितनी आ जाएगी सपोज 200, और लैंडिंग कितनी होगी 300। देन आफ्टर सेल ऑफ असेट, यहां पे आपके गोल्ड भी हो सकते हैं सपोज 400, और परचेज ऑफ एसेट 500।
तो ये 600 हुआ, ये 500। अब करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट के दोनों कंपोनेंट जोड़ो, 850 प्लस 600 1450, 950 प्लस 300 प्लस सॉरी 950 प्लस 500 इट इज आल्सो 1450। तो इस सिचुएशन में देखो आप, करंट अकाउंट इक्वल सॉरी यस करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट दोनों के कंपोनेंट जोड़ के क्रेडिट आइटम इक्वल डेबिट साइड्स, ये ऑलवेज इक्वली होगा क्योंकि ये डिपेंड करता है बोरोइंग पर। अगर आपका मे बी करंट अकाउंट में या सेल ऑफ गुड्स में चेंज हो रहा होगा ना, ऑटोमेटिकली बोरोइंग यहां पर उतनी ही करनी पड़ेगी जितना जिससे आपका बीओपी इक्वल हो जाए। सो आई होप दिस इज क्लियर टू स्टूडेंट्स, दिस इज अ स्ट्रक्चर ऑफ बैलेंस ऑफ पेमेंट एंड दिस इज सफिशियंट फॉर टूडे। एक टॉपिक और बचता है इसमें, एकोमेंडेशन आइटम एंड ऑटोनोमस आइटम। सो टुमारो वी विल एक्सप्लेन दिस गेटिंग देन आफ्टर इन जूम क्लास आई विल एक्सप्लेन अगेन दिस। सो दिस इज आई होप दिस इज क्लियर टू एवरी स्टूडेंट एंड आफ्टर दिस सफिशियंट आफ्टर द वन मोर वीडियो एंड इन दिस वीक योर मैक्रो विल फिनिश। सो थैंक यू सो मच स्टूडेंट्स।